बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। वी विल कंटिन्यू आवर डिस्कशन ऑफ एसीआर राइटिंग। एंड इन एसीआर राइटिंग आवर फोकस वाज इंट्रोडक्शन टू द एसे। एंड इन प्रीवियस टू क्लासेस आवर फोकस वाज ऑन मेन एलिमेंट्स इन एकेडमिक राइटिंग, इन विच वी डिस्कस फोर मेन एलिमेंट्स ऑफ एकेडमिक राइटिंग। The first one and the most important one is the writer, which is yourself when you are writing. Second one was subject matter, what you are writing about. The third one was your audience for whom you write. And the last thing, the most important thing, was the language which you use in your essay. So in first class we discussed these four elements, that how they constitute, and in a balanced and a well effective essay there is always a balance among these elements of academic writing. However, 100% balance cannot be achieved by any person, but we will try our level best to achieve as much balance as we can. Then in second class of introduction to essay, we discussed writer, the element of writer, how you will proceed with your writing task, you and your writing task. That was the topic in the book. And how you will mature, how you will get mature your ideas from different things, how you will confine yourself every day to write something, even if you think that my this topic or writing, I will delete the whole writing afterwards, but you must confine yourself just for half an hour, for an hour every day. Even if you, even if there comes nothing in your mind to write about, but even then you will practice and you will continue your practice with writing your ideas and improving your writing skills. Then you will try to mature yourself, your ideas, by discussing them with your colleagues, with your friends, and discussing them in different seminars with the academicians, with intellectuals. So in this way you will get an you will get a confidence, and with this confidence then you will proceed further to proceed your writing task. So that was our second class, you and your writing task. And in today's class we will focus on our subject matter. As you know that the among the four elements, the writer is the most important, and the second most important thing is your subject matter. So from here you will get your subject matter, how you will develop, how you will treat your subject matter. So these are the questions before us for preparing ourselves for a good writing. So let me share my screen with you people and go to the exact location of you and your subject matter. Okay, so your subject matter also plays a very important role in preparing a good essay. Not only you should focus on your habit of writing an essay, to develop your habit to write good English, to write analytically and analytical language, you must practice every day. But then the next thing, which is connected to the first thing, to the writer, is the subject matter. Your subject matter also plays an extremely important role
in developing a good essay, whilst nearly everybody suffers to some degree from writer's block. But what is meant by writer's block? We discussed that thing in our previous class, that sometimes when you are writing, it comes to your mind. So you feel exhausted. Now start that. So sometimes you feel embarrassed yourself that from where do you will find your subject matter and how you will treat, and nothing comes to your mind. So this kind of situation is called writer's block. जब आप सोचते हैं कि आपके दिमाग में कुछ भी नहीं आ रहा और अगर आपने लिखना है तो आप क्या लिखे, तो इस चीज के लिए जो वर्ड यूज होता है उसको कहते हैं राइटर्स ब्लॉक। तो आपने राइटर्स ब्लॉक को कैसे डील करना होता है वो अगर आपको याद हो, हमने वो पहले क्लास में भी पढ़ा था कि आप लोगों ने इस चीज से अपने आप लोगों ने इन चीजों इस चीज को इसकी वजह से आप लोगों ने कॉन्फिडेंस लूज नहीं करना है कि अगर आपके जहन में कुछ नहीं आ रहा, वहां पर अगर आपको याद हो वहां पर एक सेंटेंस हमने पढ़ा था कि अगर आप अपने लिए कोई टाइम मखसूस करते हैं कि इस टाइम पे मैंने लिखना होता है, आपका एक घंटा है, आधा घंटा है, जितना भी टाइम है आपका, और उस आधे एक घंटे में आपने कुछ भी नहीं लिखा, या अगर आपने लिखा तो शायद कल को या मतलब एक महीने के बाद या एक हफ्ते के बाद या एक साल के बाद आप उस मुकम्मल जो चीज आपने लिखी है उन सब चीजों को आप हटाते हैं और कोई नई चीज लिखते हैं, तो ये इन सारी चीजों से आप लोगों ने कॉन्फिडेंस लूज नहीं करना है। ये राइटर्स ब्लॉक का मसला हर किसी के लिए होता है। व्हाइल्स नियरली एवरीबॉडी सफर्स टू सम डिग्री फ्रॉम राइटर्स ब्लॉक, वी टेंड टू वेरी इन आवर एबिलिटी टू हैंडल द फोर मेजर एलिमेंट्स ऑफ द राइटिंग प्रोसेस इटसेल्फ। हम इन फोर एलिमेंट्स को जो मैंने पहले इब्तिदा में आपको बता दिए, उनको आपने कैसे हैंडल करना होता है, इसकी एबिलिटी लोगों में वेरी करती है, लोगों में मुख्तलिफ होता है। We have seen that a good piece of academic writing needs to achieve a certain balance between these elements. जो बेहतरीन good piece of academic writing होता है उसमें ये elements जो आपका है, आपके जो चार elements हैं, writer हैं, आपका subject matter हैं, आपके audience हैं, अगर आपका जो language, आपकी जो language है, उनमें किसी हद तक आपका balance होता है। जितना भी ज्यादा balance बेहतर होगा, अच्छा होगा, आपकी ऐसी उतनी ही बेहतरीन होगी। So what you need to do in order to help you achieve this balance is to decide which of the elements you need to work at most. आपने इस चीज को देखना है कि इन चारों में से आप कहां पर कमजोर हैं या आप को कहां पर मसला है। मसलन इज ए राइटर, आपको राइटर ब्लॉक का मसला है तो आप इस राइटर ब्लॉक पे ज्यादा फोकस करें, आप ज्यादा उस पर तवज्जो दें, आप ज्यादा प्रैक्टिस करें कि आप लिख सके। फिर इसके बाद अगर आपको सब्जेक्ट मैटर के हवाले से मसला हो तो आप ज्यादा अखबारात पढ़े, आप ज्यादा किताबें पढ़े, लोगों के साथ ज्यादा डिस्कशन करें ताकि आप लोगों का सब्जेक्ट मैटर प्रेजेंट करने का जो कॉन्फिडेंस है वो आप में आ जाए। इस तरीके से अगर आपको ये मसला है कि आपकी बातों को कोई समझ नहीं पाता, आपका टीचर, आपके दोस्त, तो आपने उस पर भी काम करना है। या अगर आपके साथ जो हमारे अक्सर स्टूडेंट्स के साथ ये मसला होता है कि आपकी लैंग्वेज में अगर कोई प्रॉब्लम हो तो फिर आपने उसके ग्रामर को हर लिहाज से देखना होता है। तो बात सिर्फ यहां पर नहीं आती कि आप सिर्फ वो जो लैंग्वेज है, ग्रामर है, ग्रामर के रूल्स वगैरह, ये सारी चीजें सिर्फ आप उन्हीं चीजों पर तवज्जो दें और बाकी ये जो बाकी चीजें हैं, राइटर हैं, सब्जेक्ट मैटर हैं या जो आपके ऑडियंस है, आप उनको इग्नोर करें। नहीं, आप लोगों ने इस तरीके से नहीं करना है, बल्कि इन सारी चीजों में आप लोगों को एक बैलेंस लाना चाहिए। हाँ, हमारे साथ ये मसला होता है, हमारे स्टूडेंट्स के साथ, हमारे साथ, कि वो लैंग्वेज जो है वो तो हमारी मदर टंग नहीं है, हमारे लिए वो फॉरेन लैंग्वेज है इंग्लिश की, तो मसला होता है लैंग्वेज का, बहुत ज्यादा मसला होता है। उस पर भी काम करना चाहिए, बहुत ज्यादा काम करना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वो होता है। लेकिन आप लोगों ने एक बैलेंस कायम करना होता है इन सारी चार चीजों के दरमियान। यू माइट नीड टू गिव मोस्ट अटेंशन टू एस्टेब्लिशिंग यूर ओन पॉइंट ऑफ व्यू। देखिए, सब्जेक्ट मैटर के हवाले से आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू ऑन द टॉपिक क्या है और उसमें आपका अपना वॉइस क्या है। देखिए, किताबें भरी पड़ी हैं मुख्तलिफ टॉपिक्स पर, लोगों ने उसके मुतालिक लिखा है, लेकिन इसके हवाले से आपका
जो अपना वॉयस है वो क्या है, एंड फीलिंग एबल टू होल्ड टू इट विथ सम डिग्री ऑफ कॉन्फिडेंस. अपने इस वॉयस को आपने कॉन्फिडेंस होल्ड करना होता है. Or you might find manipulating your language to get it to say something sensible without too many hits on delete key is the big problem. देखिए वो जब आप कंप्यूटर के जरिए से लिख रहे होते हैं तो अगर आपके साथ वो कॉन्फिडेंस ना हो अपनी वॉयस का अपने टॉपिक के हवाले से तो फिर आप बार बार क्या करते हैं जो कुछ आप लिखते हैं उसको आप डिलीट करते हैं लिखते हैं डिलीट करते हैं. तो ये लिखने और डिलीट करने के प्रोसेस से निकलने के लिए आपने अपने वॉयस पर अपना कॉन्फिडेंस डेवलप करना होता है. It could be that you find the main difficulty to be instructing the essay in a coherent fashion out of the words of notes you have taken. देखिए आपने बहुत सारे नोट्स लिखे हैं. अब इन सारे नोट्स से आपने वो जो 200 का या 300 वर्ड्स की जो ऐसे हैं वो आपने किस तरीके से निकालना होता है ये आपके लिए बहुत बड़ा चैलेंज होता है सब्जेक्ट मैटर के हवाले से. या कन्वर्सली टू कट इट डाउन यूर 400 वर्ड्स टू द रिक्वायर्ड लेंथ. कभी कभार ये भी मसला होता है कि आपने जो लिखा है बहुत ज्यादा लिखा है अब इस जो ज्यादा लिखा है उसको आपने कम करना होता है तो ये भी एक बहुत बड़ा मसला हो जाता है. कभी कभार जो रिक्वायर्ड लेंथ है उससे स्टूडेंट उसको एक्सीड कर जाते हैं. और बात सिर्फ ये नहीं होती कि आपने 400 वर्ड्स लिखे हैं उसको आपने 300 वर्ड्स बनाना है तो आप कहीं पे जाकर आप उनके वो 100 वर्ड्स जो हैं उसको डिलीट कर दे. नहीं बल्कि आपने उन्हीं अल्फाज को 300 वर्ड्स पे लाना होता है तो ये बड़ा डॉन्टिंग प्रोसेस होता है स्टूडेंट्स के लिए. एंड देन यू माइट बी सो वरीड अबाउट व्हाट दे द ट्यूटर्स वांट that you devote enormous amount of energy to pleasing the reader and being unnecessarily meticulous in the conventional presentation of your work. कभी कभार आप अगर ये सोचते हैं कि फिर आपका टीचर आपका जो सुपरवाइजर है या आपका जो ट्यूटर है वो क्या करेगा तो कहेगा तो उसके हवाले से अगर आप उस पर ज्यादा फोकस करेंगे तो ये भी आप लोगों के लिए मसला बना देगा. This list of common difficulties does not exhaust the possibilities. लेकिन ये मसले हैं ये सारे मसले वगैरह ये होते रहेंगे ये चलते रहेंगे लेकिन राइटिंग की ऐसी राइटिंग की जो पॉसिबिलिटी है ये खत्म नहीं होती. फर्दर मोर ओवरकमिंग वन ऑफ देम माइट आल्सो रिक्वायर अटेंशन टू वन आर मोर ऑफ द अदर्स. जब आप किसी मसले पर अपना काबू पाने की कोशिश करते हैं तो आपको क्या करना होता है आपको ये करना होता है कि आप कोई एक या दो इश्यूज हैं आपके साथ जिसको आपने तवज्जो देना होता है आपने अटेंशन देना होता है. सो व्हाइल द लिस्ट डज ओवर सिंप्लीफाई somewhat it is a good idea at this early stage to decide which of the writing problems apply most particularly to you. to sabse pehle to aap log ye decide kar le subject matter ke hawale se ho ya writer ke hawale se ho reader ke hawale se ho ki aapka masla kahan par hai aap kis cheez ko zyada feel karti hain aapka confidence nahi hai ke taaki aap us par kaam kar sake. By identifying as well as you can your own strengths and weaknesses, you will be in position to make the best use of this book. तो इस तरीके से आप अपनी strengths को weaknesses को सामने रखे इस book में ये 4 elements जो है उनको बताए गए हैं तो अगर कहीं पर आपके strengths हैं उसको और भी बढ़ा दे कहीं पर weaknesses हैं तो उस weakness को आप strength में लेके आए weakness पर काबू पाए तो आप इस किताब से ज्यादा फायदा उठा सकते हैं कि कहाँ पर आपके साथ मसला है और आपने उसको address करना है. We turn now to the problem of coming to terms with the subject matter in such a way that you will be able to develop confidence in establishing your own answer to the essay question. देखिए मसला आपके राइटर का है मसला सब्जेक्ट मैटर का है ऑडियंस का है या आपके लैंग्वेज का है जहां कहीं पर भी है. देखिए यहाँ पर हम पहले यहाँ पर राइटर का वो उसने आपको बता दिया था यहाँ पर अब सब्जेक्ट मैटर के वाले से आपको बता रहा है. The first and perhaps the most important thing to bear in mind is that your tutor is not expecting in your essay the right or the correct answer to the question. जो सबसे पहली important चीज है हमारे पास हमारे सामने वो ये है कि आपका जो tutor है please mute yourself. आपका tutor जो आपसे चाहता है वो correct answer नहीं चाहता. The first and perhaps the most important thing to bear in the mind is that your tutor is not expecting in your essay the right or the correct answer to the question. उन्होंने जो question पूछा है उसका अगर आप correct answer के चक्कर में पड़ जाए कि correct answer कहाँ पर आपको मिलेगा तो फिर आप वैसे खाम खामे अपनी एनर्जी को जाया करेंगे. देखिए करेक्ट आंसर किसी के पास भी नहीं होता.
ये तो आप एज ए स्टूडेंट उसको देख रहे हैं, अपने एसे को, अपने टॉपिक को देख रहे हैं। अगर आप अपने टीचर्स को, अपने ट्यूटर्स को देखें, तो उनके हवाले से, उस टॉपिक के हवाले से उनके अपने व्यूज क्या हैं, वो अपने व्यूज में कितना एक दूसरे से डिफर करते हैं, एक दूसरे के साथ इख्तलाफ करते हैं, तो इसका मतलब है कि कोई करेक्ट आंसर नहीं होता। इट माइट बी द केस दैट देयर इज ए राइट आंसर, ये हो सकता है कि कोई राइट आंसर हो, बट it is not likely that all of your tutors are going to be in complete agreement among themselves on what it is. dekhiye correct answer to hai, ye ho sakta hai, ye possible ho sakta hai, lekin kya aapke jo sare tutors hai wo is cheez par muttafiq hai ki yahi uska correct answer hai, to fir se wo masla bana dega aapke liye, aapke audience ke hawale se, to aapne is cheez par nahi sochna hai ki correct answer kya hai. First let me remove the drawing. Among themselves. Hence, your job is not to find the right answer in the book, nor to find out what your tutor thinks is the right answer, but rather to use books and tutors to help you establish your best answer. Let me highlight this thing for you. Hence, your job is not to find the right answer in the books, nor to find out what your tutor, what your examiner, what your teacher think the right answer. To agar aapne ye nahi karna hai to kya karna hai, but rather to use books, aap books ka use kare, tutors ka use kare, akhbarat ka wagera wagera jo bhi cheeze hain, lectures ka wagera ka, kis cheez ke liye, in order to establish your best answer, correct answer nahi, बल्कि आपने किस चीज को ढूंढना है, बेस्ट आंसर को ढूंढना होता है कि, और वो बेस्ट आंसर आपको कहां से मिलेगा, आपको अपनी किताबों से मिलेगा, अखबारात से मिलेगा, आपको अपने टीचर से मिलेगा। तो आप अपनी एनर्जी को, जो पहले बता दिया गया सब्जेक्ट मैटर के हवाले से, इस चीज पर जाया ना करें कि आपको करेक्ट आंसर मिले, बल्कि आप बेस्ट आंसर ढूंढे, करेक्ट आंसर या राइट आंसर, ये यहां पर करेक्ट या राइट आंसर की बात बताई गई थी जो पहले हमने डिस्कस की, ये अगर मुमकिन भी हो, करेक्ट और राइट आंसर को मिलना, अगर उसका मिलना मुमकिन भी हो, लेकिन फिर आपके जो ट्यूटर्स हैं या जो एग्जामिनर हैं जिसके पास आपका वो ऐसे जा रहा होता है, क्या उसके साथ उसका इत्तेफाक भी है, तो ये फिर बड़ा मुश्किल मसला बन जाता है। तो आप बजाय इसके कि आप राइट और करेक्ट आंसर के चक्कर में पड़ जाए, आप ये करें कि आप अपने किताबों से और अपने ट्यूटर से बेस्ट आंसर निकालें। दिस डिमांड्स दैट यू लर्न टू एक्सरसाइज योर फैकल्टी ऑफ जजमेंट एंड टू बी एज क्लियर एंड एक्सप्लिसिट एज यू कैन अबाउट हाउ यू फॉर्म योर ओन जजमेंट। देखिए, अब इसके लिए उन्होंने ये जो बात लिखी कि आपने बेस्ट आंसर ढूंढना होता है, तो उसके लिए क्या करें, इसके लिए किस चीज की जरूरत होती है, दिस डिमांड्स that you learn to exercise your faculty of judgment. आप अपनी जजमेंट का इस्तेमाल करें, क्रिटिकल थिंकिंग का इस्तेमाल करें। अगर आपको याद हो जो पहले क्लासेस हमने अटेंड किए थे, उसमें मैं आप लोगों को बार बार कहता था क्रिटिकल थिंकिंग एंड एनालिटिकल लैंग्वेज, क्रिटिकल थिंकिंग एंड एनालिटिकल लैंग्वेज। तो आप इस क्रिटिकल थिंकिंग का, आप फैकल्टी ऑफ जजमेंट का इस्तेमाल करें, टू बी क्लियर एंड एक्सप्लिसिट एज यू कैन अबाउट हाउ You form your own judgments. तो आप अपनी सोच कैसे बनाते हैं, अपना फैसला कैसे लेके आते हैं, आप अपनी सोच किस तरह डेवेलप करते हैं, ये इसके लिए आपको अपनी फैकल्टी ऑफ जजमेंट का इस्तेमाल करना पड़ता है। आपको अपनी रीजनिंग जो कैपेबिलिटीज हैं या जो आपकी वो जो क्रिटिकल थिंकिंग है, उसको आपने यूज करना होता है। तो ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके सब्जेक्ट मैटर के हवाले से कि आप इन चीजों को सामने रखें। इट इज द मैनर इन विच वी एक्सरसाइज दिस फैकल्टी ऑफ जजमेंट दैट डिस्टिंग्विशेस एकेडमिक इंक्वायरी एट इट्स बेस्ट फ्रॉम मच ऑफ द एवरीडे राइटिंग वी सी अराउंड अस। देखिए, ये आप लोगों ने अखबारात को देखा होगा, अखबारात में क्या लिखा होता है कि यहां पर इतने लोग मर गए, यहां पर ये डकैती हो गई, यहाँ पर किसी ने किसी को मार दिया, यहाँ पर ये हुआ, फिर सियासी खबरें होती हैं, उसने किसी सियासतदान ने किसी दूसरे आदमी को ये गाली गलौज दी, किसने बुरा भला कहा, किसने ये किया, कहीं पर ये सुप्रीम कोर्ट में ये स्कैम आया, कभी वो स्कैम। तो देखिए, ये सारी चीजें निकलती हैं, आती रहती हैं,
लेकिन उसके पीछे वो प्रूफ क्या होता है, कितना होता है, और क्या वो जो पढ़ने वाले होते हैं क्या वो इसकी इंक्वायरी में लग जाते हैं कि इस अखबार ने जो कुछ लिखा है क्या वो वाकई सही है, उसने किसी गवर्नमेंट के किसी मिनिस्टर पर, किसी वजीर पर, किसी MNA MPA पर उसने तनकीद की है, तो क्या आप लोग उसमें पढ़ जाते हैं कि वाकई इस तरीके से हुआ है कि नहीं हुआ है। तो देखिए वो एकेडेमिक इंक्वायरी नहीं होती, वो जो होता है वो जर्नलिस्टिक होता है, जर्नलिस्टिक यानी जर्नलिज्म, जर्नलिज्म में जो सिर्फ लोगों तक खबरें पहुंचाना होता है, फिर ठीक है बहुत अच्छी जर्नलिज्म भी होती है, कोई ऐसी बात नहीं है कि सारी जर्नलिज्म जो है वो खराब है, ठीक नहीं है, लेकिन हम देख रहे हैं कि अक्सर जो होता है वो अपनी रेटिंग को, अपने अखबार या जो टीवी शोज होते हैं उसकी रेटिंग को बढ़ाने के लिए बहुत अजीब किस्म की बातें किया कर रहे होते हैं। अच्छा मकसद यहाँ पर ये है कि क्या उसकी इंक्वायरी हम लोग करते हैं, क्या वाकई वो जो सियासतदान ने इस किस्म की बातें की है वाकई ऐसा है, क्या वाकई उसने ऐसा किया है, क्या वाकई यहाँ पर इतने ही लोग मर गए हैं या इतने ही लोग किसी को किसी ने लूट लिया है वगैरह वगैरह, ये सारी चीजें। तो वो ये चीप किस्म के कुछ अखबार होते हैं या टीवी शोज होते हैं जो हमेशा इन्हीं चीजों पर अपने उसको, अपने चैनल्स को या अपने अखबार को चला रहे होते हैं। लेकिन जो एकेडेमिक इंक्वायरी होती है, एकेडेमिक इंक्वायरी में अगर आप कोई बात कर रहे होते हैं तो उसको आपने प्रूफ के साथ बयान करना होता है, आपने उसको क्रिटिकल थिंकिंग के साथ बयान करना होता है। यहाँ पर मैं आपको एक मिसाल दे दूं, यहाँ पर मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ कि ये आप लोगों ने अपने सब्जेक्ट मैटर को किस तरीके से डेवलप करना है, इसके लिए आप ये टेक्निक अप्लाई करें, इसके लिए आप ये करें, आप वो करें, इस तरीके से अच्छी तरीके से हो सकता है ये तरीके। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोग उसको फटाफट याद करते जाएं और अपने आप को, अपने जहन को बोरी समझे और उसमें उसको डालते जाए, नहीं, आप लोग खुद भी क्रिटिकली सोचे क्या आपके कॉन्टेक्स्ट में ये चीज आप पे अप्लाई हो रही है, हो सकती है या नहीं हो सकती, तो आप अपनी तरीके से भी उन चीजों को कर सकते हैं। तो ये एकेडमिक इंक्वायरी जो होती है, फिर जब आप यूनिवर्सिटीज में जाते हैं, जब आप कोई रिसर्च पेपर लिख रहे होते हैं, जब आप कोई ऐसे लिख रहे होते हैं, तो फिर उसमें अपनी बात को साबित करने के लिए आपको फुल प्रूफ, बहुत अच्छी उसके साथ प्रूफ के साथ और आर्गुमेंट्स के साथ आपने अपनी बात को बयान करना होता है। तो ये चीज, ये एकेडमिक इंक्वायरी है, इस चीज को कहते हैं एकेडमिक इंक्वायरी, जो कि आपकी जो ऐसे है एकेडमिक ऐसे वो मुख्तलिफ हो जाता है बनिस्बत किसी अखबारी रिपोर्ट के जो हमारे सामने होता है या किसी रिसाले में जो बयान आ रहा होता है। तो ये रिसालों में और अखबारात में जो आम तौर पे बातें होती है वो एकेडमिक इंक्वायरी नहीं होती, लेकिन अगर आप किसी अपने डिग्री हासिल करने के लिए किसी यूनिवर्सिटी में अपना रिसर्च पेपर लिखते हैं या अपनी कोई ऐसे वगैरह लिख रहे होते हैं, तो वो उसमें आपकी फिर एकेडमिक इंक्वायरी का अमल दखल होता है, उसको आप इस तरह हवाई बातों के जरिए से अपने बात को आगे नहीं बढ़ा सकते। तो इस चीज को आप लोगों ने सोचना होता है, इस चीज पर आप लोगों ने, आप लोगों को फोकस देना चाहिए कि हमारी जो राइटिंग है वो अखबार की राइटिंग नहीं है कि बस आज के दिन लोगों ने पढ़ लिया और बस इसके बाद उसकी अहमियत खत्म हो गई, नहीं, बल्कि ये एकेडमिक राइटिंग होती है और इसको आप लोगों ने फुल प्रूफ के साथ, अपने आर्गुमेंट्स के साथ आपने उसको बयान करना होता है। हाँ ये बात है कि जो आपका आंसर है, आंसर शायद दुनिया में किसी के साथ, किसी के पास भी राइट आंसर ना हो, लेकिन आपने साबित किया हो अपने दलाइल से कि मौजूदा सूरत हाल में ये बेस्ट आंसर है, राइट नहीं बल्कि बेस्ट आंसर है, तो ये फिर एकेडमिक इंक्वायरी बन जाती है, एकेडमिक राइटिंग बन जाती है। तो आपने अपनी इस मिजाज को बदलना होता है। लेट मी गिव यू एन एग्जांपल। एक मतलब एक स्टूडेंट मेरे पास आया और उसने कहा कि उसने कुछ एसेज लिख दिए हैं, कुछ एसेज वो लिख के आया था, और उसने कहा कि आप इन एसेस को चेक करें, फिर मैं एक हफ्ते दो के बाद आऊंगा और मैं फिर इसको रिसीव करूंगा, जहां जहां पर मेरे एसे में खामी हो, खराबी हो, तो आप वो मुझे बता दे। वो तो चला गया, मैं जब घर में आया मैंने उसका एसे वो जो पढ़ना शुरू किया, यकीन करें मुझे फौरन उसी वक्त पता चला कि उसने किसी टीवी टॉक शो के सामने वो बैठ गया है, उसने उसके जहन में जो चीजें आई है उन्होंने उन सारी चीजों को लिख दिया है। तो मैंने उसमें लिख दिया कि आपके सब्जेक्ट मैटर में प्रॉब्लम है और आपने अपनी बातों को प्रूफ के जरिए से, आर्गुमेंट्स के जरिए से आपने उसको साबित नहीं किया।
तो जब वो मेरे पास आ गया तो मैंने कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि ये ऐसे लिखने से पहले आपने कोई टीवी टॉक शोज आपने देखे थे। तो वो हंसने के उसने कहा हाँ बिल्कुल ऐसा ही तो हुआ था। तो मैंने कहा देखिए यहाँ पर हम लोग गलती करते हैं कि जो अखबार में टॉक शो में जो बातें होती हैं वो फॉर द टाइम बींग होती हैं, उसमें एकेडमिक इंक्वायरी का अमल दखल नहीं होता। लेकिन जो एकेडमिक इंक्वायरी होती है ठीक है वही अखबारी बात, अखबार वाली बात, सियासत के साथ ताल्लुक रखने वाली बात या जो भी मतलब है आपका टॉपिक हो उसके हवाले से हो, लेकिन आपने उसको साबित करना होता है और इसके लिए बहुत बेहतरीन अखबारात भी हैं ताकि आप लोग उससे निकल जाए, वो जो येलो किस्म की जर्नलिज्म करते हैं वो उनसे आप निकल जाए, बल्कि आप वो जो अथेंटिक अखबार होते हैं अच्छे किस्म के जो अखबारात होते हैं आप उनको पढ़े, ताकि वो अपनी बात को जब बयान कराई होती है तो वो सिर्फ उसमें जर्नलिस्टिक वो जो टच होता है वो सिर्फ उसमें नहीं दे रहे होते बल्कि वो अपनी बात को साबित करने की कोशिश कर। इस तरीके से मैं ये नहीं कह रहा कि ये सारे टॉक शोज इस किस्म के हैं, लेकिन टॉक शोज में फिर ये मसला होता है कि उसमें जो लोग बुलाए जाते हैं कभी कभार उनके साथ कभी मसला हो जाता है कि वो बात कर रहे होते हैं और पता नहीं चलता कि वो अपनी बात को फिर वो साबित भी कर सकें या ना कर सकें। तो यहाँ पर मैं ये नहीं कह रहा कि वो सही कह रहे हैं या गलत कह रहे हैं, बस हर किसी का अपना ही वो तरीका होता है, हर किसी का अपना ही पेशा है, जो भी कराएं बस ठीक कराएं। लेकिन ये एकेडमिक राइटिंग में आप लोगों ने उसकी जो सोच है उसको लेकर आप लोगों ने इसमें नहीं लिखना है। तो ये चीज मैं आप लोगों को समझा रहा हूं, यहां पर मैंने काफी टाइम उस पर ले लिया कि जो येलो जर्नलिज्म की सोच है उसको आप लोगों ने एकेडमिक राइटिंग में नहीं लाना है। बस एक ही सेंटेंस में ये कह दूं मैं आप लोगों के लिए, मच ऑफ योर लर्निंग सो फार विल हैव रिक्वायर्ड यू टू प्रोड्यूस एक्यूरेट एंड कोहेरेंट डिस्क्रिप्शन ऑफ थिंग्स यू हैव ऑब्जर्व। देखिए आमतौर पर हमसे जो ऐसे प्राइमरी स्कूल में या फिर इसके बाद FFEC के लेवल पे हमसे करवाए जाते थे तो वो अमूमन डिस्क्रिप्टिव किस्म के ऐसे होते थे। मिसाल के तौर पर आप लोग सिंपल मिसाल वो जो प्राइमरी में हमें बताया जाता था कि मैं स्कूल पे मजमून लिखे, मैं बेस्ट टीचर पे मजमून लिखे, तो उसमें हम क्या करते थे कि मैं स्कूल को देख कर उसका एक्यूरेट डिस्क्रिप्शन हम दे रहे होते थे, मेरे स्कूल में इतने कमरे हैं, मेरे स्कूल में ये है, मेरा स्कूल मेरे घर से इतने फासले पर है, ये गाँव की इस साइड है, तो देखिए उसमें हम एक्यूरेट डिस्क्रिप्शन दे रहे होते थे। तो फिर यहां पर जाकर हमारी सोच फिर ऐसे में सिर्फ डिस्क्रिप्टिव ऐसे तक रह जाती है, थिंग्स यू हैव रेड आर थिंग्स जो चीजें आपने पढ़ी हो किसी किताब से, यू हैव बीन टॉट अबाउट या टीचर्स ने आपको जो कुछ बता दिया हो, द क्वेश्चन फॉर द मोस्ट पार्ट हैव बीन रेज्ड बाय योर टीचर एंड योर बुक्स। तो देखिए वो जो क्वेश्चंस होते थे क्वेश्चन आप अपनी तरफ से नहीं पूछते थे, आप अपनी तरफ से क्वेश्चन रेज नहीं करते थे, बल्कि ये क्वेश्चंस जो होते थे वो उन्हीं किताबों में आपसे पूछे जाते थे, आपके टीचर आपसे वो क्वेश्चन पूछते थे। नाउ दीज एस्पेक्ट्स देखिए ये प्राइमरी या हाई के लेवल पे या मतलब FFEC के लेवल तक ये सारा कुछ चलता रहा। नाउ दीज एस्पेक्ट ऑफ लर्निंग रिमेन इंपॉर्टेंट इन कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज। कोई ऐसी बात नहीं है कि ये इम्पॉर्टेंट नहीं है, बिल्कुल इम्पॉर्टेंट है। आपको कोई चीज बताई जाती है आप उसको उसकी सही डिस्क्रिप्शन बयान कर रहे होते हैं तो ये चीज इम्पॉर्टेंट है, बट व्हाट मे बी न्यू टू यू इज द इंक्रीजिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी थ्रस्ट अपॉन यू टू आस्क योर ओन क्वेश्चन। देखिए मसला या मसला नहीं बल्कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है, लेकिन इब्तिदा में ये मसला दिखाई देता है आपको, आप पर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई है अब, और वो रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि अब आपने क्वेश्चन उठाना है और सिर्फ क्वेश्चन ही नहीं बल्कि एनालाइज करना है और डिस्कस करना है रादर देन जस्ट टू डिस्क्राइब। सिर्फ डिस्क्रिप्शन अभी तक आप लोग डिस्क्रिप्शन कर रहे थे, अभी तक आप क्या कर रहे थे, अभी तक आपकी बात आप जो ऐसे लिख रहे थे, आप जो बातें कर रहे थे, टीचर आपसे कोई क्वेश्चन पूछता आप उसका जवाब दे रहे होते थे, वो सिर्फ डिस्क्रिप्शन की हद तक होता था। अब आपने उसको एनालाइज करना है, अब आपने उसको डिस्कस करना है। अब ये एनालाइज करना डिस्कस करना ये बड़े टेक्निकल वर्ड्स है, आगे जाकर हम इसको तफसील से पढ़ दें। द ऑब्जेक्ट ऑफ योर इंक्वायरीज एंड द स्टेटमेंट दैट मे बी मेड अबाउट देम। आप जो इंक्वायरी कर रहे हैं, आप जो स्टेटमेंट आपके सामने लाए जा रहे हैं उसके मुतालिक जो स्टेटमेंट है, जो ऑब्जेक्ट ऑफ इंक्वायरी है, उन चीजों को आपने एनालाइज करना है, डिस्कस करना है और आपने उन पर सवालात उठाने हैं। अब ये सवालात कहां से आएंगे, मैं फिर से वही चीज दोहरा हूं आप लोगों के लिए,
आपकी क्रिटिकल थिंकिंग, क्रिटिकल थिंकिंग एंड एनालिटिकल लैंग्वेज। मैं बार बार इस कोर्स में जब हम आगे जाएंगे, मैं आप लोगों को ये रिपीट करता जाऊंगा आप लोगों के लिए, क्रिटिकल थिंकिंग एंड एनालिटिकल लैंग्वेज। क्रिटिकल थिंकिंग से आप क्वेश्चन उठाएंगे, क्वेश्चन रेज करेंगे, उस क्वेश्चन को फिर आप एनालाइज करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो जब आप एनालाइज डिस्कस करेंगे, एक मेन क्वेश्चन होगा, उस क्वेश्चन से शाखें निकलेंगे, मुख्तलिफ ब्रांचेस उस क्वेश्चन के बन जाएंगे, फिर उन जो जेली क्वेश्चंस हैं, जो सब क्वेश्चंस हैं, उनके जवाब ढूंढने के लिए आपको मुख्तलिफ किताबों में जाना पड़ेगा, इंटरनेट पे जाएंगे, अखबारात में जाएंगे, टीचर से डिस्कस करेंगे। तो इस तरीके से फिर आपका ये स्कोप वास्ट होता चला जाएगा और फिर आपका जो सब्जेक्ट मैटर है वो रिच बन जाता है। We begin to discover, for example, ये जो मैंने वो किया हाईलाइट किया आप लोगों के लिए, ये सिर्फ यही सेंटेंस था, बट व्हाट मैं बी न्यू यहां से लेकर यहां तक। We begin to discover, for example, that what we had taken to be a well-accepted facts about the world have an aura of uncertainty about them. देखिए, हम बस चीजों को taken for granted समझते हैं, हम बस चीजों को ऐसे ही समझते हैं कि ये दुनिया के साथ, दुनिया के चेंज होने के साथ ये चेंज नहीं हो रहे, लेकिन With the passage of time, आज हमें पता चल रहा है कि नहीं, इन चीजों में आज uncertainty है, ये चीजें इतने ज्यादा stable नहीं है जितना हम उसको समझ रहे थे। तो अगर वो चीजें जो आज तक हम उनको बिल्कुल certain समझ रहे थे, अगर उनमें changes आ रहे हैं, देखिए आप लोग तो आप में chemistry के लोग students भी आप लोगों के साथ इसमें शामिल हैं, जो साइंस जो साइंटिफिक फैक्ट्स हैं वो कितने चेंज हो रहे, तब्दील हो रहे हैं। कभी एटम को बुनियादी जरा समझा जाता था, फिर उसके बाद वो साइंसदान आ गए, उन्होंने कहा नहीं ये सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट नहीं है बल्कि एटम के खुद ही अपने पार्टिकल्स होते हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन है। फिर इसके बाद साइंसदान ने कहा नहीं और भी जरात हैं, वो आप लोग मुझसे अच्छी तरीके से और सही तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो देखिए, जो एम्पेरिकल नॉलेज था, वो एम्पेरिकल नॉलेज जो लेबोरेटरी में जो तजर्बात एक्सपेरिमेंट्स के जरिए से साबित हुआ था, अगर आज वो गलत साबित हो रहा है, तो इस तरीके से ये दुनिया के सोसाइटी की या सोशियोलॉजी के जो प्रॉब्लम्स हैं, मसाइल हैं, ठीक है उनको जो हम समझते हैं, ठीक है वो बेस्ट आंसर तो है उसके, लेकिन इससे भी बेस्ट तो हो सकते हैं, यानी मतलब आप उस पर क्वेश्चन उठा सकते हैं। तो यही चीज होती है, यही जो यही बेसिक थिंग है एनालिटिकल थिंकिंग की, क्रिटिकल थिंकिंग और एनालिटिकल लैंग्वेज की, जिसको आप लोगों ने डेवलप करना होता है। तो जब आप ये क्वेश्चन उठाएंगे इन चीजों पर, तो इससे आपका सब्जेक्ट मैटर डेवलप होता है। दे मे टर्न आउट टू बी थियरीज इंटरप्रिटेशन आर वाइडली हेल्ड बिलीफ रादर देन रॉक सॉलिड फैक्ट्स। देखिए, ये कुछ ऐसे हैं कि रॉक सॉलिड फैक्ट्स, अब जो चीजें हम रॉक सॉलिड फैक्ट समझ रहे थे जिन चीजों को, आज वो क्या बन रहे, थियरीज बन रहे, वो सिर्फ इंटरप्रिटेशन बन जाते हैं या ये वाइडली हेल्ड बिलीफ बन जाते हैं। देखिए, ये जो सॉलिड रॉक सॉलिड फैक्ट्स होते हैं उसमें कोई चेंज नहीं होता। मिसाल के तौर पे बहसियत मुसलमान हमारा ये अकीदा है कि अल्लाह एक है, तो ये रॉक सॉलिड फैक्ट है, उसमें कोई चेंज नहीं आ सकता। बाकी दुनिया की जितने भी चीजें हैं, दुनिया के हवाले से दुनिया के मुख्तलिफ कस्टम्स हैं, दुनिया की मुख्तलिफ निज़ाम हैं जो चल रहे होते हैं, जो सियासी निज़ाम है, जो इकॉनमी के जितने भी बाकी मानदे जो निज़ाम है, वो कभी कभार हम उसको फैक्ट समझते थे, लेकिन आज वो इंटरप्रिटेशन बन गए कि ये इन लोगों ने इंटरप्रिटेशन किए थे, लेकिन ये इंटरप्रिटेशन आज सही साबित नहीं हो रहे, ये इन लोगों के थियोरीज बन जाते, ये इन लोगों के वाइडली हेल्ड बिलीफ बन जाते। तो ये वाइडली हेल्ड बिलीफ, थियोरीज और ये इंटरप्रिटेशन चेंज हो सकते हैं। तो इन चीजों में अगर चेंज आ सकता है, ये चेंज क्यों आया, ये लोगों ने क्वेश्चन उठाया। तो जब ये क्वेश्चन उठाए जाते हैं इन चीजों पर, तो फिर आपके साथ आपका जो नॉलेज आता है वो ज्यादा सॉलिड बन जाता है, वो ज्यादा आप उसको कह सकते हैं परसुएसिव बन जाता है। वी मे डिस्कवर टू दैट फैक्ट्स अबाउट विच देयर मे बी नो सीरियस डिबेट कैन नेवरदलेस हैव देयर इंपॉर्टेंस वैल्यूड एंड वेटेड Differently by different others or as a result of asking different questions. देखिए, बस चीजें ऐसी भी होती है हमारे सामने जो कि बहुत ही ज्यादा उसको एहतराम से देखा जाता है और उस पर क्वेश्चन नहीं उठाए जाते, लेकिन फिर भी
अगर आप इस चीज के लिए कि उसमें बेहतरी के लिए, बेहतरी की खातिर आप उसमें उस पर क्वेश्चन उठाए, यानी वो जिस तरीके से वो मैंने इब्तदाई क्लासेस में आपको बता दिया था कि आपकी जो क्रिटिकल थिंकिंग है वो क्रिटिकल थिंकिंग आपकी फॉर द सेक ऑफ डिस्ट्रक्शन नहीं होनी चाहिए, बल्कि फॉर द सेक ऑफ कंस्ट्रक्शन होनी चाहिए, फॉर द सेक ऑफ रिफॉर्मेशन होना चाहिए. आपको ये आपकी जो ये फैकल्टी है क्रिटिकल थिंकिंग की, आप इंसानियत की खिदमत के लिए आप उसको इस्तेमाल करें, आप उसको सुधार के लिए इस्तेमाल करें, ना कि बिगाड़ के लिए. तो फिर उसमें कुछ ऐसी चीजें जो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही काबिल एहतराम चीजें जो होती हैं, आप उस पर भी मतलब अगर आप क्वेश्चन उठाए उसमें बेहतरी लाने के लिए, तो आप उसमें कह सकते हैं. मिसाल के तौर पर आपका जो सियासी निज़ाम है, ठीक है, सियासी निज़ाम में हमारा जो आईन है वो हमारे लिए बहुत ही मोहतरम है, हम उसकी कदर करते हैं क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं, हम तालीम याफ्ता हैं, हम इस चीज को समझते हैं. लेकिन अगर कहीं पर इंसानों से देखिए गलतियां हो जाती हैं, लेकिन अगर कहीं पर कोई मसला है उसमें, तो उस मसले को ठीक करना कोई बुरी बात तो नहीं है. देखिए दुनिया के जितने भी आईन हैं, जब ये लोग आईन बना रहे थे तो क्या इन लोगों ने ये नहीं सोचा, ये इन लोगों ने सोचा था. आप अमेरिका की मिसाल ले ले, अमेरिका वाले जब आईन बना रहे थे तो ये लोग, वो अमेरिका के जो फोर फादर्स थे वो अपने अमेरिका के साथ कितने मुखलिस, लेकिन उसके बाद और उन्होंने जो आईन बनाए वो आईन कितना, वो आप लोगों ने पॉलिटिकल साइंस वालों को मालूम होगा कि वो कितना रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन है उसका. लेकिन फिर भी वक्त गुजरने के साथ साथ उन्होंने उनमें चेंजेस लाते रहे, वो उसमें चेंजेस करते रहे. तो ये सवाल उठाने से ये बेहतरी आ सकती है. इस तरीके से दुनिया के और भी मिसालें देख ले, दुनिया के और भी आईन देख ले, तो ये आईन जो होता है ये बड़ा, वो जो सियासी आईन होता है उसको बड़े एहतराम से अपने किसी मुल्क में उसको देखा जाता है, लेकिन फिर भी उसमें चेंजेस आते रहते हैं, उस पर क्वेश्चन उठाए जाते हैं. सच सिचुएशन कॉल फॉर एनालिसिस. अच्छा, तो ये सवाल आप कैसे उठाते हैं? देखिए वो चीज जो इतनी ज्यादा मोहतरम है, जिससे आपकी पूरी मशीनरी चल रही होती है, मेरा मतलब वो जो सियासी हो या कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशन होता है, तो इस पर फिर आप क्या करते हैं, इसको आप एनालाइज करते हैं, आप इस पर डिस्कशन करते हैं. तो फिर इस एनालिसिस और डिस्कशन के बाद आपको मालूम होता है कि अगर ये चीज हम इस तरीके से कर जाए तो ये ज्यादा बेहतर होगा, तो फिर इस तरीके से वो किसी आईन वगैरह में फिर वो आ जाती है, वो अमेंडमेंट आ जाती है, इन विच यूर ओन एवेल्युएशन विल बिकम इंक्रीजिंगली एक्सप्लेस. देखिये ये तो मैंने आप लोगों को बहुत वो मिसाल बता दी, क्योंकि यहाँ पर ये बुक की वो बुक का मिजाज भी ऐसा है कि उन्होंने इस तरीके से लिखा है. हम तो अगर ऐसे लिखेंगे तो ऐसे को तो इतना वो तो नहीं, इस पे तो पूरे पूरे बुक्स लिखे जा सकते हैं कि अगर आपने आईन को चेंज करना होता है तो किस तरीके से हो सकता है, या पार्लियामेंट का अपना एक प्रोसीजर होता है जिसके तरीके से आप उसको चलाते हैं. लेकिन यहाँ पर हम एक छोटा सा जो माशरे का कोई मसला है, प्रॉब्लम है, या साइंस का कोई बीमारी फूट पड़ी है, कोई मतलब उसके लिए कोई दवाई जो है वो किसी ने तजवीज की है, साइंसदानों ने, डॉक्टर ने तजवीज की है, तो देखिए अगर इसको बार बार आप उस पर डिस्कशन या उसको एनालाइज नहीं करेंगे तो नुकसान देता है बजाय फायदे के, वो आपको नुकसान भी दे सकता है. मिसाल के तौर पे ये जो आजकल ये कोरोना का ये जो बीमारी या कोरोना वायरस ये वबा जो फूट पड़ी है, तो इसमें फिलहाल डॉक्टर कहते हैं कि उसके लिए कोई वैक्सीन नहीं, तो मैं भी मतलब डॉक्टर लगे हुए हैं और इसकी वैक्सीन की तैयारी में लगे हुए, खुदा ना खास्ता कोई ऐसा वैक्सीन हो तैयार करे जो नुकसानदेह हो, तो क्या करेंगे, उसके डिस्कशन करेंगे, उसको एनालाइज करेंगे और इसका जो मुतबादिल है वो उसको निकालने की कोशिश करेंगे. तो देखिए ये वो फिर भी ये कोरोना या कोरोना की बीमारी या मतलब उसके लिए वैक्सीन बनाना और ये चीज करना, ये तो फिर भी बहुत बड़ी बात है. आम माशरे में अगर छोटा सा कोई प्रॉब्लम है, प्लीज म्यूट योर माइक, किसी का माइक चल रहा है, प्लीज म्यूट योर माइक. तो अगर कोई मसला चल रहा है तो उसको ठीक करने के लिए, उसको सुधारने के लिए फिर आपको एनालिसिस की जरूरत होगी, आपको इस पर डिस्कशन करने की जरूरत होगी. इन विच यूर ओन एवेल्युएशन विल बिकम इंक्रीजिंगली एक्सप्लेसिव, इसमें आपकी अपनी एवेल्युएशन क्या हो जाती है, एंड इन विच डिस्क्रिप्शन दो प्रेजेंट प्ले ओनली ए पार्ट, इसमें आप डिस्क्रिप्शन करते हैं लेकिन डिस्क्रिप्शन इसका सिर्फ एक हिस्सा होता है, फिर इसके बाद आप उसमें एनालिसिस करते हैं, फिर आप इसमें डिस्कशन करते हैं. तो देखिये ये चीजें, जो चीजें मैं आप लोगों को बता रहा
रहा था, आप एक छोटे से मसले पर, प्रॉब्लम पर अप्लाई करें, उस प्रॉब्लम के लिए ठीक है कोई सोल्यूशन मार्शल ने ढूंढ निकाला है, हमारे बड़ों ने कोई ढूंढ निकाला है, तो ये बात भी गलत है कि आप फौरन आप कह दें कि नहीं ये उन्होंने गलत किया है, आप इसको इस तरीके से नहीं करते, उसको इस तरीके से होने चाहिए। नहीं, पहले आप उसको एवेल्युएट करें, आप उसकी एनालिसिस कर ले, आप उस पर डिस्कशन कर ले, तो उस पर या उसमें उसके हाल में जहां पर भी बेहतरी की गुंजाइश हो आप उसकी तरफ आ जाए, और इस चीज के जरिए से आपकी इस एनालिसिस में आपका अपना वॉयस आ जाएगा। देखिए हमारा यहाँ पर फोकस क्या है, सब्जेक्ट मैटर फॉर यूर ऐसे, और अपने ऐसे में अगर आप अपने सब्जेक्ट मैटर में अपनी वॉयस लाना चाहते हैं, आप अपनी सोच लाना चाहते हैं, तो इस तरीके से वो मुमकिन हो सकता है, और ये इसके लिए आपको बहुत ज्यादा रीडिंग की जरूरत होगी, बहुत ज्यादा डिस्कशन की जरूरत होगी, आपको बहुत ज्यादा क्रिटिकल माइंड के साथ हर एक चीज को देखना होगा। तो इसमें डिस्क्रिप्शन चलना है, डिस्क्रिप्शन कोई ऐसी बात नहीं है कि डिस्क्रिप्शन गलत बात है और आप लोग डिस्क्रिप्शन ना करें, लेकिन डिस्क्रिप्शन सिर्फ एक पार्ट होता है, होल नहीं होता। Two of the more common comments written by tutors or student essays are too descriptive and needs more analysis. देखिए आम तौर पे स्टूडेंट कोई चीज लिख रहे होते, टीचर ने ट्यूटर ने उनसे कहा होता है कि आप उस पर कोई ऐसे लिखे, आप उस पर कोई पैराग्राफ लिखे, तो स्टूडेंट लिख देता है, तो टीचर उस पर क्या लिखता है, कौन सी ऑब्जर्वेशन उस पर लगाता है, ये टू डिस्क्रिप्टिव, आपने तो सारा डिस्क्रिप्शन ही किया है, आपने तो सिर्फ यही बयान किया है कि स्कूल में 4 कमरे हैं, यहाँ पर उसको वो सिचुएटेड है, यहाँ पर उतना इसका फासला है, ये तो सारा डिस्क्रिप्शन है, आपको क्या चाहिए, मोर एनालिसिस, आपने उसकी एनालिसिस लिखने, ये एनालिसिस क्या है, ये आपकी अपनी ओन वॉयस है, तो अपनी वॉइस को डेवलप करने के लिए, अपने एनालिसिस को डेवलप करने के लिए आपने अपने सब्जेक्ट मैटर के साथ क्या करना है, अगर आपकी ये एनालिसिस आपकी अपनी ओन वॉइस उनसे लैकिंग है, आपकी ऐसे राइटिंग से तो आपके ऐसे में डिस्क्रिप्शन ज्यादा है बनिस्बत एनालिसिस के, तो फिर आपने इस तरीके पे जाना है। तो एनालिसिस के हवाले से और भी आगे बताया गया है, लेट मी गो एंड सी वेदर वी कैन फिनिश इन दिस क्लास आर नॉट, I think that we will leave it for tomorrow's class. Okay. If now if you have any question, you can unmute yourself, and I'm going to stop my screen.